नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आज की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कफायुर के बारे में। कफायुर एक आयुर्वेदिक कफ सिरप है। इस सिरप के बारे में हम पूरा रिव्यू करेंगे, जानेंगे इसमें क्या क्या कंपोजिशन दिया गया है, ये सिरप कहाँ यूज़ होता है, क्या इसके साइड इफ़ेक्ट हैं और किस कंपनी का ये सिरप आता है। तो बने रहिए दोस्तों हमारे साथ। शुरू करते हैं वीडियो आज का। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं कफायुर सिरप के बारे में। कफायुर सिरप जो है आयुष कंपनी ने सर्टिफाइड किया है कि सिरप काफ़ी अच्छा है कफ एंड कोल्ड के लिए। दोस्तों ये सिरप जो है कफ एंड कोल्ड के लिए आता है। कंपनी की बात करें दोस्तों तो अपेक्स कंपनी द्वारा ये सिरप बनाया गया है। सबसे पहले मैं सिरप को अनबॉक्स करके दिखाता हूँ कि किस तरह की दोस्तों ये सिरप दिखती है। दोस्तों ये प्लास्टिक की बोतल है और 100 ml में दोस्तों ये सिरप आती है। सबसे अच्छी बात दोस्तों यह है कि ये सिरप जो है शुगर फ्री है। दोस्तों जो डायबिटीज़ के पेशेंट हैं वो भी इस सिरप को ले सकते हैं। काफ़ी बेस्ट सिरप है दोस्तों कफ एंड कोल्ड के लिए। कंपनी की बात करें तो अपेक्स कंपनी द्वारा इस सिरप को बनाया गया है। मार्केटेड बाय ग्रीन मिल्क कॉन्सेप्ट, अपेक्स कंपनी, अपेक्स लेबोरेटरी प्राइवेट लिमिटेड, जो कि चेन्नई की कंपनी। दोस्तों प्राइस की बात करें दोस्तों तो सिरप जो है 82 रुपीज़ की आपको मार्केट में मिल जाती है। ईजिली 100 ml में ये सिरप दोस्तों आती है। दोस्तों कफायुर सिरप का जो कंपोजिशन है इसमें है तुलसी है, कंटाक्री, वसा, रासना, पीपली, शुंठी, वज्रदंती, ब्रह्मी, तालिस। दोस्तों काफ़ी अच्छा बेस्ट इसका कॉम्बिनेशन है। तो दोस्तों ये था इसका कॉम्बिनेशन। प्रेगनेंसी की बात करें दोस्तों तो सिरप जो है प्रेगनेंसी में भी सेफ है। जो लेडी प्रेग्नेंट है वो भी इस सिरप को ले सकती हैं। ऑल एज ग्रुप में दोस्तों इस सिरप का प्रयोग कर सकते हैं, चाहे एलर्जिक कफ हो, स्मोकर हो या माइल्ड टू मॉडरेट अस्थमा हो। एनी टाइप एंटीवायरल जो कफ होता है, कोल्ड होता है, सब में दोस्तों ये सिरप रामबाण है। हर तरह की खांसी में दोस्तों आप इस सिरप का प्रयोग कर सकते हैं। अगर आप दोस्तों इस सिरप को ऑनलाइन परचेज करना चाहते हैं तो काफ़ी अच्छे डिस्काउंट पर परचेज़ कर सकते हैं। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप ऑनलाइन इसको परचेज़ कर सकते हैं। दोस्तों मैं आपको सलाह दूंगा कि अगर आप इस सिरप को यूज़ करना चाहते हैं तो सबसे पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें, उसी के बाद दोस्तों इस सिरप का आप उपयोग करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।